नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू मीट्स ऑडियो एम्पलीफायर सर्किट। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा बेस ट्रिपल फोर ट्रांजिस्टर की। ये मैंने अभी फ़िलहाल जो है खुद की पीसीबी होममेड पीसीबी पे बना ली है। और जितने भी मॉडिफिकेशन थे दोस्तों, मैंने इस पे बताए हुए हैं, आपको चैनल पे मिल जाएगी वीडियो। ये फुली मॉडिफाइड है, यहाँ पे जो भी ट्रांजिस्टर सब चेंज है। मैंने पीडीएफ में बताया हुआ है आपको, मॉडिफिकेशन की गाइड भी अपलोड की हुई, उसमें भी बताया हुआ है। तो यहाँ पे जो है बेस मैंने थोड़ी सी इसकी डाउन रखी है, ट्रेबल इसकी मैंने थोड़ी इंक्रीज़ करके रखी है। तो मुझे ऐसी ही सर्किट चाहिए, क्योंकि ये जो सर्किट है ये आप यूज़ कर सकते हैं हाई पावर एम्पलीफायर में। और ज़्यादातर हमारी जो स्पीकर होती है, अगर ब्रांडेड यूज नहीं करते हैं तो हमारी जो बेस है वो बिगड़ जाती है। तो इस हिसाब से मैंने इसको मॉडिफाई किया है। और अगर आप ब्रांडेड यूज़ करेंगे स्पीकर तो आपको जो है इसकी बेस आप बढ़ा सकते हैं। इस पीएफ को हटा करके, ये जो 4 पीएफ आप देख रहे हैं, इसको हटा करके आप बेस इसकी बढ़ा सकते हैं। ये आप यूज़ कर सकते हैं छोटे से छोटे और बड़े से बड़े एम्पलीफायर के साथ। तो पीडीएफ जो है पहले ही मैंने अपलोड की हुई है। आप मेरे अकॉर्डिंग अगर कंपोनेंट लगाते हैं तो आपको जो है इसकी बेस कभी नहीं फटने वाली। 4440 जो एम्पलीफायर है उसके साथ भी यूज़ करेंगे, या फिर आप 6283 के साथ भी यूज़ करेंगे, या फिर 4440 के साथ भी यूज़ करेंगे, और भी कोई TDF 2030 के साथ यूज़ करेंगे, 2050 के साथ यूज़ करेंगे, तो भी इसकी जो बेस जो है नहीं फटने वाली है। और दोस्तों, बेस फटने का एक और कारण है, एक और रीज़न है कि हम लोग जो है ज़्यादातर जो है म्यूजिक जो सुनते हैं वो सिंपली एक नॉर्मल सी स्पीकर घर पे लेके आते हैं, उसी पे म्यूजिक जो है सुनते हैं। तो हम उस पे ज़्यादा को ध्यान नहीं देते, म्यूजिक वगैरह के इक्विपमेंट पे हम ज़्यादा ध्यान नहीं देते। तो ब्रांडेड स्पीकर लेते हैं आप, तो वहाँ पे आपको बेस जो है फटेगी नहीं। लेकिन आप लोकल मार्केट की स्पीकर, लोकल स्पीकर मैन्युफैक्चर लेते हैं, मैन्युफैक्चरिंग स्पीकर लेते हैं लोकल, तो वहाँ पे उसकी बेस जो है फटने लगती है। तो इस वजह से मैंने इसको इस तरह से रखा हुआ है कि इसकी बेस ना फटे। तो यहाँ पे पीएफ वगैरह आप चेंज कर देंगे, ये 4 पीएफ, तो इसकी जो बेस जो है आपको ज़्यादा हो जाएगी, ज़्यादा मिलेगी। और इसमें गेन भी बढ़ा दिया मैंने, 22K की रेजिस्टेंस लगाई गई। अगर आप चाहें तो यहाँ पे 22K की जगह पे आप लगा सकते हैं कम वैल्यू की, 10K की भी लगा सकते हैं। 10K की ही लगाइए आप, उससे कम की बिल्कुल ना यूज़ करें। यहाँ पे जो दो रेजिस्टेंस देख सकते हैं, ये बड़ी वाली, ये इनपुट है, इनपुट पे मतलब इनपुट होते हुए इसी रेजिस्टेंस के थ्रू ये ट्रांजिस्टर पे जाएगा। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों, इसकी जो ट्रेबल मिलने वाली है, बहुत ही सिल्की स्मूथ ट्रेबल आपको मिलने वाली है। और नेचुरल जो ट्रेबल होती है वो आपको इसमें मिलने वाली है। यहाँ पे मॉडिफिकेशन मैंने आपको बताया हुआ है कि में जो है आप ट्रांजिस्टर इसके यूज कर सकते हैं 22-22, जो कि मुझे बेस्ट लगा। तो यहाँ पे 22-22 देख सकते हैं, अपोजिट डायरेक्शन में लगा हुआ है ट्रांजिस्टर, क्योंकि इसकी पिन जो है 548 और 547 से उल्टी डायरेक्शन में होती है। तो यहाँ पे इसकी पिन उस हिसाब से इसकी डायरेक्शन उल्टी हो गई है, यहाँ पे उल्टी मैंने लगा दी है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए इसकी साउंड आपको सुना देता हूँ मैं। जो है इसमें ट्रेबल जो है, मैंने आपको पहले ही बताया कि काफ़ी अच्छा मैंने इसके ट्रेबल को रखा हुआ है। तो चलिए इसकी साउंड थोड़ी सी देखते हैं। तो दोस्तों, कृपया आप हेडफोन का यूज करें तो आपको इसकी क्वालिटी जो है बेटर समझ में आएगी। तो चलिए सारा कुछ कनेक्ट करते हैं, ब्लूटूथ वगैरह, और आपको मैं साउंड सुनाता हूँ इसकी।
तो देख सकते हो दोस्तों, काफ़ी इसकी साउंड जो है बिल्कुल आप 70% पे आपने सुना अभी, तो कहीं भी इसकी साउंड जो है फट नहीं रही है। तो इतनी मैंने इसको एडजस्ट करके रखा है, अगर आप कोई स्पीकर यूज़ करेंगे तो फटेगी भी नहीं। तो इसकी बेस जो है मैंने इतनी रखी हुई सेटिंग करके। यहाँ पे सिर्फ पीएफ का आपको चेंज करना होगा। अगर आप बेस चाहते हैं इसमें तो पीएफ को चेंज कीजिए, आपको बेस मिलने लगेगी। ये 4 पीएफ आपको चेंज करने होंगे। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। चैनल पे अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिल जाए जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँ पीडीएफ के साथ। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।